बेहद पसंद है। मैंने ये रेसिपी पहली बार बनाई है और ये रेसिपी बनती भी बहुत जल्दी है। मेरे पापा ने बताया कि जब वो ऑफ़िस जाते थे तो उन्हें कई बार बहुत जल्दी हुआ करती थी, तो वो फटाफट यही रेसिपी बनाते थे और गर्मा गर्म खाकर जाते थे और ये लगती भी बहुत ही स्वादिष्ट थी। तो मैंने सोचा क्यों ना मैं भी इस रेसिपी को एक बार ट्राई करूं, बनाऊं और आप लोगों को बनाकर दिखाऊं। आपने देखा कि मैं लगातार चला रही हूं। अब आटा अच्छे से फूल गया है और थोड़ा थिक भी हो गया है और इसे लगातार चलाते ही रहना है। वैसे ये अच्छे से पक गया है, लेकिन फिर भी हमें इसे 10 मिनट तक और बॉईल करना है। ये जितना ज़्यादा बॉईल किया जाता है उतना ही इसका टेस्ट और ज़्यादा बढ़ जाता है। अगर आपको पानी इसमें कम लगे या नीचे से ये लगने लगे, चिपकने लगे, तो आप इसमें पानी और ऐड कर सकते हैं और इसे अच्छे से 5-10 मिनट तक बॉईल कर सकते हैं। और हाँ, अच्छे से बॉईल करने के बाद ही इसे सर्व करें, ये बहुत ही अच्छा लगेगा। एक बार ज़रूर ट्राई करें। देखो, बातों बातों में मेरा ये रसमंडल बनके भी तैयार हो गया। अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट करके ये भी बताएं कि आपको ये रेसिपी कैसी